नमस्ते साथियों, आज हम अपराजिता के बारे जानेंगे। ये जो फूल आप देख रहे हैं, ये अपराजिता का एक कृष्णकांता फूल है। ये आप वीडियो में देख सकते हैं। इन्हें पहचानने के लिए आप देख लीजिए अच्छी तरह से। तथा अपराजिता दो तरह के होते हैं, कृष्णकांता, एक विष्णुकांता। जैसे अपराजिता का वनस्पति का नाम है क्लोरिटा टर्नेटिया, सामान्य नाम कृष्णकांता या विष्णुकांता। ये जो स्वरूप है इसका, ये लताएं बेल वाली पौधा है। इसका औषधीय गुण लघु वृक्ष है, रस कसाय है, पीर्यसित है, विपाक कटु है। प्रभाव जो है वो त्रिदोष नाशक है। और ये जो आप देख रहे हैं, ये विष्णुकांता है। ये सफ़ेद वाली फूल है तथा इसमें जो प्रयोग होने वाली चीज़ है इस पौधे के, पंचांग प्रयोग में आती हैं। फूल, पत्ते, जड़, टहनियाँ सारी इसके उपयोग में आते हैं। ये माइग्रेन संबंधित बीमारी में बहुत ही लाभदायक है। ये शिरो रोग हैं उसमें इसका जड़ का इस्तेमाल होती है तथा पुराना से पुराना खांसी दूर करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, जिसमें अपराजिता का जड़, 4-5 काली मिर्च और तुलसी की 2-3 पत्तियाँ कूटकर एक गिलास पानी में उबाल के जब आधी रह जाए इसको उपयोग में लेते हैं, जिससे पुराने से पुरानी खांसी दूर हो जाती है।